हेलो एवरीवन। आज हमारा टॉपिक है डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन इन मैटर। देखिए, मेंस में आर्टिकल का कि जैसे रेडिएशन है, जो हमारे पास रेडिएशन है, बेसिकली रेडिएशन क्या है कि जितनी हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, ठीक है, जैसे मान लीजिए अगर हम बात करें कि हमारे पास रेडियो वेव है, रेडियो वेव्स है, माइक्रोवेव है, ठीक है, इंफ्रारेड है, विजिबल लाइट है, ठीक है, अल्ट्रावायलेट है, एक्स रेज और गामा रेज। बेसिकली सबकी सब क्या है, दीज ऑल आर रेडिएशन, ठीक है। और ये जो रेडिएशन है, इस रेडिएशन के पास क्या है, डुअल नेचर है। रेडिएशन के पास क्या है, डुअल नेचर है। डुअल नेचर का मतलब क्या हुआ कि इसके पास पार्टिकल नेचर भी है, इसके पास पार्टिकल नेचर है और इसके पास वेव नेचर भी है, ठीक है। तो जो हमारा रेडिएशन है, रेडिएशन में जितने हमारे पास ये रेडिएशन है, रेडियो वेव, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, विजिबल लाइट, अल्ट्रावायलेट, एक्स रेज, गामा रेज, इसके पास डुअल कैरेक्टर है। और डुअल कैरेक्टर क्या है कि ये पार्टिकल की तरह भी बिहेव करता है और ये वेव की तरह भी बिहेव करता है। देखिए, जैसे हमारे पास फिनोमिना है, मान लीजिए इंटरफेरेंस है, इंटरफेरेंस है, डिफ्रैक्शन है, पोलराइजेशन है, ठीक है, ये पोलराइजेशन है। तो ये जो इसका वेव नेचर है, रेडिएशन का जो वेव नेचर है, उसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, इंटरफेरेंस एक्सप्लेन करते हैं, डिफ्रैक्शन एक्सप्लेन करते हैं, पोलराइजेशन एक्सप्लेन करते हैं। और जो रेडिएशन का पार्टिकल नेचर है, ठीक है, पार्टिकल नेचर है, तो पार्टिकल नेचर क्या है इसका, जैसे हमारे पास फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, ठीक है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, कॉम्पटन इफेक्ट है, ठीक है, पार्टिकल फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट है, कॉम्पटन इफेक्ट है। ये हम किससे एक्सप्लेन करते हैं, पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। देखिए, जब फोटोन एनर्जी कैरी कर रहा है, ठीक है, पार्टिकल नेचर हम क्या बोलते हैं कि रेडिएशन में क्या मूव करता है, फोटोन मूव करता है, और फोटोन क्या करता है, एनर्जी कैरी करता है, फोटोन मोमेंटम भी कैरी करता है, ठीक है। तो पार्टिकल नेचर में फोटोन क्या इसका क्वांटा है, फोटोन जब मूव करता है ये एनर्जी कैरी करता है, ठीक है, ये मोमेंटम भी कैरी करता है। और जब ये किसी मैटर से किसी मैटर पे कोलाइड करता है तो अपनी एनर्जी और मोमेंटम ट्रांसफर करता है, ठीक है। तो जब रेडिएशन जो है किसी मैटर पे पड़ेगा, ठीक है, और फोटोन अपना एनर्जी मोमेंटम ट्रांसफर करेगा, ठीक है, तो हम वहां बोलते हैं कि फोटोन ने कैसा बिहेव किया, फोटोन ने एक पार्टिकल की तरह बिहेव किया है, ठीक है। अब देखिए, रेडिएशन के पास डुअल कैरेक्टर है, ठीक है। तो ये मतलब ये एक्सपेरिमेंट पर बेस्ड करता है कि हम कौन सा एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, कि वो एक्सपेरिमेंट वेव नेचर से एक्सप्लेन होगा या वो जो एक्सपेरिमेंट है पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन होगा। ऐसा कोई भी एक्सपेरिमेंट नहीं बना है जहां पर कि वो एक्सपेरिमेंट डुअल नेचर से भी, सॉरी, इसके पार्टिकल नेचर से भी एक्सप्लेन हो जाए और इसके वेव नेचर से भी एक्सप्लेन हो जाए। या तो पार्टिकल नेचर से होगा या फिर वो क्या होगा, वेव नेचर से होगा। मतलब कोई टुगेदर यानी सेम एक्सपेरिमेंट हम दोनों चीज से एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं, या तो पार्टिकल नेचर से या फिर वेव नेचर से। सेम एक्सपेरिमेंट आज तक नहीं बना है कि जहां पर दोनों एक्सपेरिमेंट क्या हो जाए, मतलब एक ही एक्सपेरिमेंट दोनों कैरेक्टर से एक्सप्लेन हो जाए। तो पार्टिकल रेडिएशन के पास डुअल कैरेक्टर है, इसके पास वेव कैरेक्टर भी है। अच्छा, वेव कैरेक्टर जो है वो वेवलेंथ से डिफाइंड होता है, ठीक है, वेव कैरेक्टर जो होता है वेवलेंथ से डिफाइंड होता है। और जो पार्टिकल कैरेक्टर है वो मास और मोमेंटम से डिफाइंड होता है, ठीक है, मास और मोमेंटम से पार्टिकल नेचर डिफाइन होता है और वेव नेचर जो है वेवलेंथ से डिफाइन होता है, ठीक है। देखिए, तो जैसे मान लीजिए अगर हम देखते हैं, ठीक है, जब हम देखते हैं तो बेसिकली क्या कि जैसे हमारा मान लीजिए आई लेंस है, ठीक है, ये हमारा आई लेंस है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए यहां से लाइट आ रही है, अब ये लाइट को क्या करता है, कन्वर्ज करता है। तो यहां पर क्या है, लाइट का वेव नेचर है, यहां पर लाइट का क्या है, वेव नेचर है। यानी जो हमारा लेंस है, ये लेंस क्या कर रहा है, लाइट को कन्वर्ज कर रहा है, तो यहां पर लाइट का वेव नेचर है। और जब ये लाइट हमारी रेटिना पे जाती है, जब लाइट हमारी रेटिना पे जाती है और यहां पर हमारे पास जो रॉड शेप्ड और जो कॉन शेप्ड सेल्स हैं, वो क्या करते हैं, इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो यहां पर इसका क्या होता है, पार्टिकल कैरेक्टर होता है, ठीक है। यानी फोटोन क्या हो रहे हैं,
एब्जॉर्ब हो रहे हैं किसमें, रॉड शेप्ड और कॉन शेप्ड में। तो यहां पर इसका लाइट का पार्टिकल कैरेक्टर काम करता है, और जब लाइट यहां पर लेंस से पास होती है और इसका कन्वर्जन होता है या लाइट का मान लीजिए कहीं डाइवर्जन हो रहा है, तो वहां पर इसका वेव नेचर जो है काम करता है। तो हम फाइनली किस कंक्लूजन पर पहुंचे हैं कि जो साइंटिस्ट ने माना है कि जब कहीं से रेडिएशन जनरेट हो रहा है, जैसे मान लीजिए हमारे पास ये कोई सोर्स है और ये सोर्स क्या कर रहा है, ये रेडिएशन को जनरेट करता है, ठीक है, मान लीजिए ये सोर्स है हमारे पास और ये सोर्स क्या कर रहा है, रेडिएशन जनरेट कर रहा है। तो जब रेडिएशन जनरेट होगा, यानी जब जनरेशन होगा रेडिएशन का, ठीक है, तब क्या होगा, ये पार्टिकल कैरेक्टर होगा, तब ये पार्टिकल कैरेक्टर होगा, यानी जब ये मूव करेगा तब ये क्या होगा, क्वांटा की फॉर्म में होगा, यानी सॉरी जब ये जनरेट होगा तब ये फोटोन की फॉर्म में होगा, क्वांटा की फॉर्म में होगा, पार्टिकल नेचर होगा। बट जब ये ट्रांसमिट हो रहा है, आगे चल रहा है, ठीक है, आगे चल रहा है, तब इसको हम क्या करते हैं, वेव नेचर कंसीडर करते हैं, ठीक है। और जब ये कहीं पर एब्जॉर्ब हो रहा है, ठीक है, जब ये कहीं जाकर एब्जॉर्ब हो रहा है, ठीक है, तब इस फिर का क्या होता है, इसका पार्टिकल कैरेक्टर जो है यूज किया जाता है। तो जब रेडिएशन कहीं जनरेट हो रहा है तो पार्टिकल कैरेक्टर को मान के बात करते हैं, ठीक है, यानी क्वांटा प्रोड्यूस हो रहे हैं, फोटोन प्रोड्यूस हो रहे हैं। जब ये ट्रांसमिट होता है, आगे चलता है, तब हम इसका वेव नेचर मानते हैं। और जब ये कहीं एब्जॉर्ब हो रहा है, ठीक है, तब फिर इसका क्या होता है, हम पार्टिकल कैरेक्टर को लेके चलते हैं। तो मतलब लाइट के अंदर डुअल कैरेक्टर है, पार्टिकल कैरेक्टर भी है, वेव कैरेक्टर भी है, ठीक है। कुछ एक्सपेरिमेंट्स, कुछ फिनोमिना पार्टिकल कैरेक्टर से एक्सप्लेन होते हैं, कुछ फिनोमिना वेव कैरेक्टर से एक्सप्लेन होते हैं, ठीक है। वेव कैरेक्टर वेवलेंथ से डिफाइंड होता है, ठीक है, और पार्टिकल कैरेक्टर मोमेंटम एंड मास से क्या होता है, डिफाइंड होता है। और रेडिएशन के पास दोनों कैरेक्टर होते हैं, ठीक है। अब देखिए नेचर क्या करता है, सिमेट्री को लव्स करता है, यानी सिमेट्री क्या होती है नेचर में। जैसे मान लीजिए नेचर में सिमेट्री क्या है, जैसे आइंस्टीन ने बोला कि हम मास को किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी अगर हम m मास को एनर्जी में कन्वर्ट करें तो कितनी एनर्जी प्रोड्यूस होगी, E=mc²। तो यानी मास किस में कन्वर्ट हो सकता है, एनर्जी में कन्वर्ट हो सकता है। और फिर जो एनर्जी है वो किस में कन्वर्ट हो सकती है, मास में कन्वर्ट हो सकती है, ठीक है। यानी अगर हम E एनर्जी को मास में कन्वर्ट करें तो कितना मास प्रोड्यूस होगा, E/c²। तो यहां पर मास का कन्वर्जन एनर्जी में है और एनर्जी का कन्वर्जन किस में है, मास में है, ठीक है। तो साइंटिस्ट ने सोचना स्टार्ट किया कि जो रेडिएशन है, रेडिएशन के पास वेव कैरेक्टर है, पार्टिकल कैरेक्टर है, यानी रेडिएशन को वैसे वेव मानते हैं बट वेव के पास क्या है, पार्टिकल कैरेक्टर भी है, ठीक है। तो फिर साइंटिस्ट ने सोचना स्टार्ट किया कि जो मटेरियल पार्टिकल है, ठीक है, उनके पास भी वेव कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। तो 1924 में डी ब्रोगली ने इसके ऊपर सोचना स्टार्ट किया कि जो मटेरियल पार्टिकल्स हैं, ठीक है, मटेरियल पार्टिकल है, मटेरियल पार्टिकल है, जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, ठीक है, ये जो पार्टिकल है मटेरियल पार्टिकल है क्योंकि इनके पास एक डेफिनेट मास होता है और ये डेफिनेट वेलोसिटी से मूव करते हैं, ठीक है। तो फिर उन्होंने सोचना स्टार्ट किया कि मटेरियल पार्टिकल है, इसके पास भी डुअल कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। यानी मटेरियल पार्टिकल के पास, मटेरियल के पास में, ठीक है, इसके पास वेव नेचर भी होना चाहिए, ठीक है, और इसके पास क्या होना चाहिए, पार्टिकल कैरेक्टर भी होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि पार्टिकल कैरेक्टर तो ऑलरेडी है, ये वाला मटेरियल पार्टिकल के पास मास है, वेलोसिटी है, तो पार्टिकल कैरेक्टर तो इसके पास ऑलरेडी है, ठीक है। यानी इसके पास वेव नेचर भी होना चाहिए, ठीक है। तो फिर वो कहा कि अगर मान लीजिए मटेरियल पार्टिकल, मटेरियल जो है जैसे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन है, अगर ये वेव की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है, तो इनकी वेवलेंथ कैसी होनी चाहिए, ठीक है। तो फिर डी ब्रोगली ने इसके ऊपर काम किया, ठीक है। फिर उसने अपनी, जब वो पीएचडी कर रहा था तो पीएचडी थीसिस में उसने फिर दिया कि इसकी वेवलेंथ क्या होनी चाहिए। डी ब्रोगली वेवलेंथ उसने बोला कि जो मैटर वेव्स मूव करती हैं उनके साथ में एक वेव एसोसिएटेड है, जब मैटर मूव करता है तो उसके साथ वेव एसोसिएटेड है, जिसे बोला उसने मैटर वेव्स, ठीक है। और उन मैटर वेव्स की जो वेवलेंथ होगी उसे बोला डी ब्रोगली वेवलेंथ। इसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे आगे कि जो होता है λ=h/p होता है। यानी अगर कोई मटेरियल पार्टिकल जिसका मास m है, ठीक है, और वो v वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो उसकी डी ब्रोगली वेवलेंथ कितनी होगी, λ=h/p, और p होता है mv के बराबर, तो λ=h/mv, ठीक है। तो इसको 1929 में डी ब्रोगली को इसके ऊपर नोबेल प्राइज मिला कि उसने जो है पार्टिकल के डुअल कैरेक्टर की बात की। उसे बोला पार्टिकल के पास वेव नेचर भी है और उसके पास पार्टिकल नेचर भी है, ठीक है। अच्छा देखिए, अब बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हैं जो मटेरियल के वेव नेचर पर बेस्ड है, ठीक है। जैसे डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट है,
ठीक है, डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट है या थॉमसन एक्सपेरिमेंट है। ठीक है, तो डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, थॉमसन एक्सपेरिमेंट है। इन्होंने क्या किया कि इलेक्ट्रॉन के साथ एक्सपेरिमेंट किया और इलेक्ट्रॉन ने वहां पर क्या किया, डिफ्रैक्शन इफेक्ट शो किया अपना। ठीक है, इन दोनों ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन के साथ एक्सपेरिमेंट किया और इलेक्ट्रॉन ने यहां पर डिफ्रैक्शन इफेक्ट किया और अपनी रिंग्स बनाई इसने। ठीक है, फ्रिंजेस बनी। या फिर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है। ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप भी क्या है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर पे काम करती है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप भी इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर पर काम करती है। ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट हैं जो कि पार्टिकल के वेव नेचर पर बेस्ड है। डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट है, थॉमसन एक्सपेरिमेंट है। ठीक है, या फिर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है, ये भी इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर पर डिपेंड करती है। ठीक है, अच्छा देखिए, ये जो जितने भी पार्टिकल्स होते हैं जिनका लीनियर साइज, ठीक है, जिनका लीनियर साइज जो है, लीनियर साइज 10⁻⁻4 मीटर से कम होता है। जो पार्टिकल जिनका लीनियर साइज 10⁻⁻4 मीटर से कम है, ठीक है, वहां पर हम न्यूटोनियंस, जो न्यूटन्स के लॉ है वो डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर पाते। ठीक है, यानी वहां पर क्लासिकल फिजिक्स अप्लाई नहीं होती है, वहां पर क्वांटम फिजिक्स अप्लाई होती है। और वहां पर जब हम क्वांटम फिजिक्स अप्लाई करते हैं तो फिर हम मटेरियल का डुअल नेचर लेके चलते हैं। ठीक है, यानी वहां पर वो पार्टिकल और वेव दोनों की तरह क्या करेगा, बिहेव करेगा। ठीक है, तो यहां पर इसका जो ओवरऑल जो एनालिसिस है इस टॉपिक का वो ये है कि जैसे हमारे पास रेडिएशन है, रेडिएशन का मतलब जितनी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, ठीक है, उनके पास डुअल कैरेक्टर है, उनके पास पार्टिकल कैरेक्टर भी है, उनके पास वेव कैरेक्टर भी है। ठीक है, कुछ फिनोमिना पार्टिकल नेचर से एक्सप्लेन होते हैं, कुछ फिनोमिना वेव नेचर से एक्सप्लेन होते हैं। ठीक है, अभी तक कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट नहीं बना है, ठीक है, या कोई अभी ऐसा तक ऐसा कोई फिनोमिना नहीं निकल कर आया है कि जो रेडिएशन के पार्टिकल नेचर से भी एक्सप्लेन हो और वेव नेचर से भी एक्सप्लेन हो। या तो वो पार्टिकल से एक्सप्लेन होगा या फिर वो वेव से एक्सप्लेन होगा। बट जब जो रेडिएशन है इसके पास होता दोनों डुअल कैरेक्टर है। ठीक है, पार्टिकल नेचर भी है इसके साथ में वेव नेचर भी है। ठीक है, ऐसे हमारे पास जो मैटर है, ठीक है, मैटर जैसे इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, इनके पास भी डुअल कैरेक्टर है। ठीक है, यानी जब ये मूव करते हैं तो ये इनके साथ वेव भी एसोसिएटेड है, जिसको बोलते हैं डी ब्रॉगली वेव्स। तो मैटर के पास भी डुअल कैरेक्टर है, इसके पास पार्टिकल कैरेक्टर भी है, वेव कैरेक्टर भी है। ठीक है, कुछ फिनोमिना पार्टिकल कैरेक्टर से एक्सप्लेन होते हैं, कुछ फिनोमिना वेव नेचर से एक्सप्लेन होते हैं। ठीक है, जैसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है तो वहां पर इलेक्ट्रॉन का वेव नेचर यूज किया गया है। ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर से एक्सप्लेन होती है। ठीक है, पार्टिकल नेचर्स है, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट है जहां पर हम इलेक्ट्रॉन का पार्टिकल नेचर मानते हैं, पार्टिकल लेके चलते हैं इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के पास मास है, इलेक्ट्रॉन के पास मोमेंटम है। ठीक है, तो इसके पास पार्टिकल नेचर भी है। ठीक है, बट इसके पास वेव कैरेक्टर भी एसोसिएटेड है। ठीक है, तो कहीं पर ये कुछ फिनोमिना है जो हम इसके वेव नेचर से एक्सप्लेन करते हैं। तो यानी रेडिएशन के पास भी डुअल कैरेक्टर है और मैटर के पास भी डुअल कैरेक्टर है। ठीक है, रेडिएशन पार्टिकल वेव दोनों की तरह बिहेव करता है। ठीक है, और जो मैटर है ये भी पार्टिकल वेव दोनों की तरह बिहेव करता है। बाय बाय।